हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं पीयूष चोपड़ा ओल्ड इज गोल्ड में आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं हमेशा की तरह आज भी आपके लिए एक नया विषय लेकर आया हूँ और मैं हमेशा ही आपकी सेहत और तंदुरुस्ती की मनोकामना करता हूँ। दोस्तों, अगर सेहत सही है इंसान की, तो हर चीज़, दुनिया की हर चीज़ उसके लिए सही है। अगर हमारी सेहत ही खराब है और हम तंदुरुस्त नहीं हैं, तो हम जितना मर्जी काम कर लें, जितना मर्जी पैसा कमा लें, जितना मर्जी दौलत इकट्ठी कर लें, वो बेकार है, वो किसी काम की नहीं। क्यों? जब सेहत सही नहीं है तो कुछ खा नहीं पी सकते, पा नहीं सकते। डॉक्टर हर चीज़ खाने के लिए मना कर देता है कि ये चीज़ नहीं खानी है, ये चीज़ नहीं खानी है, आपने ऐसा रहना है और ऐसे रहना है। दोस्तों, मैं आपके लिए हमेशा सेहतमंद और घरेलू और अच्छी चीज़ लेके आता हूँ, और वो चीज़ लेके आता हूँ जो आप खाते हैं, घर पे इस्तेमाल करते हैं, और आपको पता है कि ये चीज़ अच्छी है, खाने में भी स्वाद है, और आपको बस इतना देखना है कि उसको कैसे और कितना लेना है और कब खाना है। बस यही मैं आपको बताना चाहता हूँ। और मेरे वीडियो का मतलब ये होता है कि जो मेरे दोस्त भाई हैं वो या बहनें हैं, वो हर चीज़ को खाते पीते हैं, परंतु वो लोग ये नहीं जानते कि ये कितनी फ़ायदेमंद है, ये किन किन रोगों में काम आती है और किन किन दवाइयों में पड़ती है, और इसको कैसे खाना चाहिए और कब खाना चाहिए। बस इसी चीज़ का ही बस मैं आपको बताने लगा हूँ। दोस्तों, आज जो चीज़ मैं बताने लगा हूँ, हर बंदा, हर शख्स और हर घर में, हर रसोई में ये चीज़ इस्तेमाल होती है। अदरक, जिसको इंग्लिश में जिंजर भी बोलते हैं। दोस्तों, ये इतना लाभदायक है, ये हमारे बड़े बुजुर्ग, दादी नानी और भी उनसे भी बड़े बुजुर्ग जो थे, वो अपनी सब्जी में, रोटी में, जब दाल सब्जी में तड़का लगाना तब इसका इस्तेमाल करना, अचार में इस्तेमाल करना, सलाद में इस्तेमाल करना, और मतलब वो कैसे कैसे इस्तेमाल करते थे। क्यों? ये बहुत ज़्यादा गुणकारी है। अदरक जो है बहुत ज़्यादा गुणकारी है। जब सर्दियाँ आ जाती हैं तो हर घर में इसको चाय में डाल के इस्तेमाल करते हैं कि चाय में अदरक वाली चाय पीनी है। अदरक वाली चाय जो है बहुत टेस्टी हो जाती है। ऐसे ही ये रोटी सब्जी में जब पड़ती है, मसालों में पड़ती है, तो सब्जी का भी स्वाद बहुत टेस्टी हो जाता है। ऐसे ही जब दाल में पड़ती है तो उसका टेस्टी हो जाता है। और इसका जो अचार है नींबू के साथ, वो तो बहुत ही ज़्यादा टेस्ट हो जाता है। और कुछ लोग जो है दोस्तों, इसका सलाद में भी इस्तेमाल करते हैं। जो इसको पसंद करते हैं, अदरक को खाना में पसंद करते हैं, वो सलाद में भी इस्तेमाल करते हैं और नमक के साथ उसके 2-4 पीस खा लेते हैं। वो उनको पता है कि ये चीज़ हम खाएंगे, हमारा डाइजेशन सिस्टम और गैस, खट्टे डकार जो है बिल्कुल सेट हो जाएंगे, और जो खाया पिया है वो हजम हो जाएगा, और जो खाया पिया अगर हमारे पेट में फंसा हुआ है उसको नीचे निकाल देगा और वो टूल के रास्ते निकल जाएगा। अच्छा दोस्तों, इसका फ़ायदा आप लोग तो सभी जानते होंगे, और दादी नानी या बड़े बुजुर्ग आपके बोलते भी होंगे इस बात को कि भाई अगर किसी को जुकाम लग गया है, घर में खांसी हो गई है या ठंड लग गई है, छाती में सर्दी बढ़ गई है, तो दादी नानी, पहले पुराने बुजुर्ग यही करते थे। अदरक का जूस निकाला, 1 चम्मच अदरक का जूस और उसमें 1 चम्मच शहद मिक्स करा और चटा दिया। दिन में 3 बार, 3 बार, कम से कम 3 बार, और ये 4 बार चाट ले तो सोने पे सुहागा है। तो ये जब आप यकीन नहीं करेंगे, इसके बहुत ही ज़्यादा अच्छे रिजल्ट हैं ये, क्योंकि ये आजमाया हुआ है। हमारी दादी ने, नानी ने, मम्मी ने हमको ये चीज़ें हमको इस्तेमाल करी हैं और हमने इस्तेमाल करी हैं। ये नहीं कि मैं तुमको ऐसे ही बता रहा हूँ। और आपने भी, हो सकता है आपकी दादी ने, नानी ने या मामी ने या मम्मी ने इसका इस्तेमाल करा होगा। अगर आप
चाय में तो इस्तेमाल करते ही हैं, परंतु आजकल की जनरेशन से एक मैं बहुत ज़रा नाराज़ भी हूँ जनरेशन के लिए, कि जब वो जनरेशन, आज की जनरेशन जो है, आज के बच्चे जो है सब्जी में या दाल में अदरक के पीस आते हैं तो उसको मैंने देखा वो चमचे से निकाल के एक साइड में रख देते हैं। नहीं दोस्तों, इसको खाना चाहिए, इससे कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, कोई नुकसान नहीं है, और फ़ायदा ही फ़ायदा है। ये इतना फ़ायदेमंद है कि जैसे आपके पेट में सोजिश हो गई है तो इसको खाने का, सोजिश हो गई है, इसको खाने का मैं तरीका बताता हूँ। आप इसको मतलब 1 इंच पीस ले लें और इसको कूट के और 1 गिलास पानी में उबाल लें। जब वो पानी आधा रह जाए तो उसको सिप, जब और उतार के उसको छान के ठंडा करके, मतलब पूरा ठंडा नहीं करना, गुनगुना ही रह जाए तो उसको सिप सिप करके पियो, दिन में 2 बार, सवेरे और शाम। तो आपके पेट में कहीं भी सोजिश है तो वो ठीक हो जाएगी। उसके लिए रामबाण है। अच्छा दोस्तों, ये जो हम कहते हैं ना उल्टी, जैसे बहुत से लोगों को मतलब कब्ज के कारण या बदहजमी के कारण उल्टी हो जाती है, या और किसी वजह से उल्टी जी मत चलाता है, उल्टी होने को दिल करता है, या प्रेग्नेंट जो लेडी होती हैं उनको मतलब दिल करता है उल्टी करने का, तो आप अदरक का इस्तेमाल करें और आपका जी मचलाना, उल्टी आना, ये इसमें राहत मिलेगी, आपको बहुत ज़्यादा राहत मिलेगी। दोस्तों, शरीर में कहीं भी दर्द है तो अदरक का इस्तेमाल करें। आपके जोड़ों में दर्द है तो इसका पेस्ट बना के और उस जगह पे लगाएं, देखना आप मतलब आपके जोड़ों का दर्द भी सही होएगा। आपका दोस्तों ये हार्ट के लिए, क्योंकि ये खून को पतला करता है, और हार्ट के लिए तो बहुत ही फ़ायदेमंद है। हार्ट के पेशेंट इसका रेगुलर इस्तेमाल करें, और सिर्फ करना कितना है, सब्जी में करें, आप अगर जूस में करें, या जैसे चाय से के जरिए करें, भाई यही काम करना। और आपको कोई, मैं ये थोड़ी करूँगा इसको कूटो पीसो, ये करो वो करो, कुछ नहीं करना। आप 1 टुकड़ा इसका अदरक का ले लें, उसको कूट लें, पानी में उबाल लें, और उसको खूब उबाल कर और उसका जूस पिए सवेरे शाम 2 टाइम। आप देखना आपको कि दिल के रोगियों को कितनी राहत मिलेगी। हार्ट वालों को हार्ट की प्रॉब्लम भी नहीं, शुगर वालों के लिए खास करके मैं शुगर वालों के लिए कहूँगा, जिनको ब्लड शुगर है या दूसरा शुगर है, तो ये आपके लिए रामबाण का काम करता है। आपकी शुगर लेवल को कंट्रोल करेगा, आपकी मतलब शुगर को पूरा कंट्रोल रखेगा। दोस्तों, ये आयुर्वेद ने भी बहुत ज़्यादा इसको मतलब दवाइयों में इसका काढ़ा बना के, इसका मतलब कैसी बहुत तरीके से इस्तेमाल करने के लिए बताया है। दोस्तों, पुराने ज़माने में जो हमारी दादी नानी होती थी, सोंठ, पंजाबी में कहते हैं सुंड, तो सोंठ जो होती है इसको गुड़ में भून के, देसी घी में इसको पहले भून लिया, फिर गुड़ डाल दिया, थोड़ा ड्राई फ्रूट डाल दिया, और इसको खाते थे, और बहुत शौक से खाते थे। हाँ दोस्तों, एक मैं आपको बहुत काम की बात बतलाता हूँ। जैसे मेरी माताएं बहनों को पीरियड के समय बहुत ज़्यादा, कई माता बहनों को बहुत ज़्यादा तकलीफ होती है, पेड़ों में दर्द होता है, तो आप उस टाइम, क्योंकि सोजिश आ जाती है पेड़ों में, तो आप उस टाइम, उससे पहले जब आपको ये प्रॉब्लम होने वाली होए, उससे पहले आप इसका जूस का इस्तेमाल करें। आपको पीरियड भी टाइम से आएगा, और आपकी जो दर्द है वो भी नहीं होगी, और आप नॉर्मल रहेंगे। दोस्तों, एक रिसर्च में ये भी बतलाया गया है कि ये जो है कैंसर जैसे रोग के जीवाणुओं को ख़त्म करने में बहुत कारगर है, बहुत ज़्यादा उपयोगी पाया गया है। इसके ऊपर रिसर्च भी हुई है, तो इसके मतलब ये ऐसे मत समझना कि घर में पड़ा हुआ एक फालतू चीज़ है, अदरक है, कुछ नहीं है, बेकार की चीज़ है जो आजकल के जवान बच्चे खाते नहीं हैं। ये कैंसर
के रोगियों को खिलाया जाए। इसको सवेरे सवेरे निर्णय काल जे इसका जूस आप 1 कप पिलाए उनको रोज, तो उससे उनको थोड़ी सी राहत मिलेगी। और जिनको नहीं है तब भी आपको उसको मतलब पिलाओ पियो तो तंदुरुस्त रहेगा, क्योंकि ये उन कोशिकाओं को शरीर में पनपने नहीं देता। क्योंकि कैंसर का कोशिकाएं तो हर इंसान के उसमें होती हैं, क्योंकि वो शरीर के पूरे हिस्से में बटी होती हैं। और जब ऐसा कुछ होता है तो जब ये एक जगह इकट्ठी हो जाती हैं तब ये अटैक करती हैं शरीर के ऊपर। अदरवाइज ये ऐसे अकेली होती है, ये कीटाणु अकेले होते हैं, कोशिकाएं अलग अलग होती हैं, तो ये अटैक नहीं कर सकती। और इसीलिए मैं आपसे ये कहता हूँ कि अगर आप इसका जूस पीना शुरू कर दें तो आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा। दोस्तों, सिर में दर्द है, यानी कि माइग्रेन का दर्द है जिनको, उनके लिए भी बहुत फायदेमंद है। इसको कूट लें और जहाँ आप इसका लेप लगा ले और खा भी सकते हैं, लेप भी लगा सकते हैं। तो दोस्तों, ये आपका जो, क्योंकि ये सोजिश हो जाती है और एक साइड का दर्द शुरू हो जाता है, एक साइड से ही दर्द शुरू होता है, तो वो उस आप इसको लगाएंगे, ये आपकी सोजिश को खींचेगा और तो आपका दर्द भी सही हो जाएगा। और आप इसका जूस बना के ही पी सकते हैं। दांत में दर्द हो तब ये इसको ले सकते हैं। दोस्तों, एक चीज़ और बताना भूल गया मैं, ऐसे आपके चेहरे पे पिंपल्स निकले हैं और उसके निशान हैं, तो इसका अर्क आप रोजाना लगाना शुरू कर दें, देखना कुछ दिनों में आपके पिंपल्स के निशान भी खत्म हो जाएंगे और आपके चेहरे पर बहुत ज़्यादा शाइनिंग आएगी। सर्दियों में दोस्तों, सर्दियों में जब हम टोपी वगैरह पहन लेते हैं या कपड़ा लेते हैं तो वो डैंड्रफ का बहुत अटैक हो जाता है सिर पे, खास करके सर्दियों में। तो दोस्तों, इसका जूस निकाल के अपने सिर पे लगाएं तो देखना दोस्तों, आपके डैंड्रफ की तो शिकायत खत्म हो होगी, आपके बाल जो है काले और घने हो जाएंगे। देखो दोस्तों, कितना फायदा है। अच्छा दोस्तों, एक चीज़ और बताऊं, आप जब इसका कूट के और इसका अर्क निकालोगे, जैसे खांसी जुकाम वाले के लिए कूट के और हमने इसका 1 चम्मच अर्क निकाल लिया, 1 चम्मच शहद, और आप 3 टाइम देना है। जो कूट के वो निकाला है और पेस्ट जो बचता है उसको छान के या कपड़े में उसको लपेट के और उसका अर्क निकालना, और उसके बाद जो उसका जो बचता है अदरक, तो उसको फेंकना नहीं, उसकी आप चाय बना लो, चाय में डाल दो। इतना फायदेमंद चीज़ है और हमारे हर रसोई में, हमारे हिंदुस्तान की हर रसोई में मिलेगी, हर होटल में मिलेगा। दोस्तों, अदरक जरूर खाएं, किसी भी तरीके से खाएं, सलाद में खाएं, अचार के जरिए खाएं, रोटी के वैसे ही खाएं, मतलब सब्जी में खाएं, तड़के में खाएं। आप मेरा वीडियो देख के आप ज़रूर अदरक खाना शुरू कर देंगे। दोस्तों, अगर आप वैसे कैसे भी नहीं खा सकते, एक छोटा सा पीस ले लें ताज़ा अदरक, उसको छील के और अपने मुंह में डाल लें और उसको मड़ा मड़ा चबा के और उसको चूसते रहें और उसका अर्क अंदर जाता रहे, तो आपके गले में जो खराश है, गले में करते हैं, वो भी ख़त्म हो जाएगी। और जो रेशा ये फेफड़ों में या बलगम छाती में जमी है वो पिघल के बाहर आए, क्योंकि इसकी तासीर गर्म है। दोस्तों, मैं हमेशा एक बात आपसे जरूर कहता हूँ कि लिमिट हर